ये है बजाज 1500 वाट इमर्शन हीटर। सर्दियों में पानी गर्म करने का सबसे तेज और बजट फ्रेंडली तरीका। इसका 1500 वाट कॉपर ट्यूब कॉइल पानी को 3 से 5 मिनट में गर्म कर देता है और इसका निकल प्लेटिंग रस्टिंग को कम करती है, जिससे लाइफ ज्यादा मिलती है। सबसे जरूरी हीट प्रूफ बैक लाइट हैंडल, जिससे हाथ जलने का कोई चांस नहीं, और साथ ही वाटर लेवल इंडिकेटर, ताकि आप सेफ लिमिट से ज्यादा पानी न डालें। बस प्लग इन करो और वाटर में ड्रिप करो, और हीटर ऑटो कट नहीं होता है, इसलिए नजर बनाए रखना जरूरी है। प्रोडक्ट वीडियो में टैग है, उस पर क्लिक करके ऑर्डर कर सकते हैं, ऑफर प्राइस देख सकते हैं।